वो है उस पे, रोहन पे है। वो जो लेके आया था पिछली बार। हाँ कार वाला भाई। हाँ। बेटा कटो तुसी पहला, आराम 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 नाल मार दी नहीं। कोई बात नहीं, घबराओ मत, आराम से टाइम लो। अरे वो आपकी चलाई है ना इसलिए। नहीं हमारी कोई टेंशन नहीं है, हमारे को कोई टेंशन नहीं। अरे आ जाओ, हेलो आ जाओ भाई, हमें कोई जल्दी नहीं है। चलने की इनकी गाड़ियाँ। करना बड़ा भैन का लूना। एक बार मैं टाइसन को लेके आया था यहाँ पर,